a public hub for shopping, entertainment and food. Bharuch बदल रहा है with City Center, a RERA approved project. अभी तक बिजनेस चल रहा था और अब बिजनेस दौड़ेगा, क्योंकि भरूच में आ रहा है सिटी सेंटर, बिजनेस का एक ऐसा वर्ल्ड क्लास सेंटर, वो भी शहर के सेंटर में विद सिटी सेंटर, जहां है वर्ल्ड क्लास फैसिलिटीज एंड वर्ल्ड क्लास कंस्ट्रक्शन।